रोहित जी, आपका फोन आ रहा है, प्लीज आप फोन को रिसीव कर लीजिए। आपका फोन के घंटी बार बार बज रहा है। कृपया आप जल्दी से जल्दी फोन उठा लीजिए वरना फोन कट जाएगा। किसी को बहुत ही अर्जेंट बात करना है आपसे, जल्दी से फोन उठाइए वरना आपका फोन कट जाएगा। आपका घंटी बार बार बज रहा है, आप कृपया करके फोन उठाइए। रोहित जी पिक अप द कॉल, रोहित जी पिक अप द कॉल।